हाँ रुको 1 मिनट। हाँ लगाओ। ये 5 कॉइल है, 1 2 3 4 5, 5 को फिट किया। और ये मेरा सेटिंग है 0.05 टोर, 0.05 टोर और 0.080। ये P2 सेटिंग है ना। 35 सेकेंड साइकिल टाइम है और इसका S2 का 5 सेकेंड है। ठीक है, हम ये 3 चेक करेंगे, वैक्यूम चेक, होल्डिंग चेक और डेल्टा V वैक्यूम चेक। ठीक है, और ये यहाँ से ये ऑपरेट होगा, दोनों स्विच एक साथ। हाँ ऑपरेट करो। अब ये सेटिंग शुरू हो गया, साइकिल टाइम बढ़ता है, ये प्रेशर बढ़ा, इसमें वैक्यूम क्रिएट शुरू हो गया। अभी 0.2 टोर है, 0.16 है। ये 0.050 से नीचे तक मेंटेन होना है वैक्यूम। 0.098, 0.096, 35 सेकेंड में इसको 0.050 से नीचे मेंटेन होना है। ग्राफ भी चल रहा है, ये 0.50 से नीचे जा रहा है, नीचे जा रहा है। और 35 सेकेंड के भीतर ये अटेंड कर लिया 0.040। अभी इसकी वैक्यूम हो गई, वैक्यूम चेक हो गया। होल्डिंग चेक के लिए 5 सेकेंड है, ये हो गया। और ये कॉइल फेंकेगा, ये कॉइल फेंकेगा।